दोस्तों, देसी इंजन को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, घंटी को भी दबाइए और अपना अगला वीडियो जल्द से जल्द पाइए। हेलो दोस्तों, हम शुरू करते हैं पार्ट 1 से स्वर। लेसन 1। अ अ आ को आ की मात्रा आ। ई ई ई ई उ उ ऊ ऊ री री ए ए ए ए ओ ओ औ औ अंग अंग आह आह। अब हम देखते हैं कि इनको कैसे लिखा जाता है। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। अ पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। आ पहला, दूसरा, तीसरा। ई ई पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। ई ई पहला, दूसरा। ऊ ऊ पहला, दूसरा, तीसरा। ऊ ऊ पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां। री री पहला, दूसरा, तीसरा। ए ए पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। ए ए पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा। ओ ओ पहला, दूसरा, तीसरा,
चौथा, पांचवा, छठा, सातवां। औ औ। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। अंग अंग। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा। आह आह। दोस्तों, आज हमने पढ़ा है पाठ 1। अब मिलते हैं अगली कक्षा में।